गोलू यादव ट्रेन में सफर कर रहे थे। तभी उनकी नजर एक गरीब लड़की पर पड़ी जो भीख मांगकर अपनी जिंदगी चला रही थी। लड़की की आंखों में दर्द था और चेहरे पर मजबूरी। गोलू यादव ने सिर्फ पैसे नहीं दिए, उन्होंने उसकी तकलीफ को समझने की कोशिश की। मुश्किल जिंदगी कोई सहारा नहीं और हर दिन एक नई लड़ाई। और तभी गोलू यादव ने वो फैसला लिया जो हर कोई नहीं ले सकता। उन्होंने उस लड़की से शादी की और उसकी जिंदगी को पूरी तरह बदल दिया। आज दोनों खुशहाल हैं और उनकी ये कहानी सोशल मीडिया पर मिसाल बन चुकी है।